देखो जी, जो ये बाइक अपाची को भगाने में जब कोई वाइब्रेशन की आवाज़ आती है ना, एक लॉक में से, देखो ये लॉक है जो इसके चारों तरफ ये ग्रर की आवाज़ आती है ना, जो इसको रोकने के लिए मैंने एक स्टाइल बनाया। डबल टेप लेके इसके चारों तरफ घुसा दी पिन से, चिमटी से। देखो ज़रा आप, अरे मस्त तरीके से घुसाई और एक नंबर की आवाज़ होगी भाई। बिल्कुल कोई वाइब्रेशन नहीं है बाइक में, बिल्कुल 100-150 आराम से जाती है। इतना मज़ा आता है चलाने में भाई। चला के देखो और बाइक अलग ही मज़ा है भाई बाइक चलाने का। ये देखो घुस, पहले मैं घुसा रहा था, फिर घुस नहीं रही थी, फिर दोबारा घुसाने लगा तो घुस गई, फिर पिन वो घुस गई अंदर। ऐसे ऐसे करके इसकी है नहीं, देख लो एक बार दोबारा। पूरी बाइक रिस्टोर मारी है तेरे भाई ने, देख लो।